क्या हुआ भैया? चल हमारे साथ चल। तेरे पास 2 मिनट है, जितनी भी कीमती चीजें हैं इधर दे दे। नोवल कोरोना वायरस को फैलने से रोका जा सकता है। खांसते या छींकते वक्त हमेशा अपने मुंह को रुमाल या टिश्यू से ढकें। हाथों को लगातार साबुन से धोएं। अपनी आंख, नाक और मुंह को छूने से रोकें। अगर किसी को खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो उससे कम से कम 1 मीटर की दूरी बनाए रखें। जेब में क्या है? परिवार कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। हेलो पुलिस थाने। हेलो। हाँ जी बताइए। हाँ सर चोरी तो हो चुकी है। अच्छा सर बस 1 जोड़े कपड़े भिजवा दो सर, साले कपड़े भी ले गए। और सर एक और चीज है, ये कॉल से पहले कोरोना वायरस की वार्निंग भी हटवा दो। ये फोन कौन देगा है? हेलो हेलो